अस्सलाम वालेकुम। फरनाज की जहाँ में खुश आमदीद। अब सब कैसे हैं? अल्लाह आपको खुश और आबाद रखे। आज जो रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो है चिकन चीज़ बाउल। चिकन चीज़ बाउल के लिए मुझे आधा किलो में बोनलेस लाई हूँ। ये वॉश करके मैंने रखा है। अभी मैंने क्या करना है, इसको मैंने चॉप करना है और इसका मैंने कीमा बनाना है। हो चुका है। इस कीमे को मैंने इस बाउल में डालना है सारा। बिस्मिल्लाह। आलू हैं, बॉयल में कर चुकी हूँ। 4 अदद छोटे छोटे आलू हैं। इन आलू को मैंने ये आलू सारे कद्दूकस हो चुके हैं। यार ये इसको जो है मिक्स करना है। सबसे पहले मैंने अदरक और लहसुन का मिक्स पेस्ट बनाया है, ये डालना है। जीरा डालना है। पिसा हुआ धनिया डालना है। लाल मिर्च, नमक अपने टेस्ट के मुताबिक डालें, क्यों तो रमज़ान है, समझ नहीं आती ज़्यादा डलता है या कम डलता है। मैंने नमक डालना है। अब मैंने क्या करना है, इसको अच्छे तरीके से अपने हैंड की मदद से इसको मैंने मिक्स करना है। इसलिए ब्रेड क्रम्स, चिकन, पोटैटो, ये पानी है मेरे पास। थोड़ा सा मैंने पानी अपने हाथ में लगाना है, ऐसे करके ऐसे इस तरह फैलाना है। फैला के दरमियान में हमने चीज़ रखनी है। ये देखें, चीज़ रख के दोबारा हमने इसको ऐसे मोड़ना है। ये पड़ी है मेरे पास ब्रेड क्रम्स। इसको मैंने लगाना है ब्रेड क्रम्स में, ऐसे ऐसे करना है। देखिए, चिकन चीज़ बॉल तैयार हो चुके हैं। अब मैं क्या करूँगी, आधे घंटे के लिए मैंने इसको जो है फ्रिज में रखना है। अफ्तारी के तकरीबन 15 मिनट पहले मैंने इनको फ्राई करना है। मैंने जो चिकन बॉल बना के रखे थे, अब इनको हमने करना है फ्राई। हल्की आंच पे करना है, ये अंदर तक तैयार हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की मेरी वीडियो कैसी लगी है, चिकन चीज़ बॉल अच्छी लगी है, लाइक करना, शेयर करना, कमेंट ज़रूर करना, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। आपको मैं एक तोड़ के भी दिखा सकती हूँ, ये देखें।